कोई पिक्चर नहीं। बैकलाइट ऑन हो गया है, पिक्चर कोई नहीं आ रहा है। तो इसको रिपेयर करते हैं। बैकलाइट यहाँ से भी देख सकते हैं, ये वॉल पे जल रहा है, इसका बैकलाइट ऑन है। तो आपको कुछ ऐसा वाला टेप लेना है जो ट्रांसपेरेंट होता है और पतला वाला, और उसमें से आपको सिर्फ एक 4 पिन जिससे क्लोज हो सकें, 4 पिन सिर्फ बंद करना है आपको, उतना ही टेप काटना है। तो अभी जो टेप मैंने इस तरफ रखा था उसको मैंने इस तरफ कर दिया। ये इसको लगाते हैं दोबारा से, पीछे की तरफ फोल्ड कर रहे हैं, ये लगा दिया। इसको बंद करना है, वापस सेट ऑन करना है। तो पहले मैं इसका पिक्चर चेक कर लेते हैं। हाँ, इसका पिक्चर बन चुका है, ये देख सकते हैं बस। तो सेट को कर दिया है पैक, और इसका पिक्चर कुछ ऐसा आ रहा है, एकदम नीट एंड क्लीन, कोई लाइन नहीं है, एकदम क्लीन पिक्चर है। बाकी आपको पता है वीडियो देखिए, जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।